दिस इज अ प्रोग्राम फॉर दैट। ये उसी चीज के लिए प्रोग्राम है। आपकी एलर्जी चली जाएंगे। हाँ, देखिए आप एलर्जी का कोई काम नहीं कर रहे। प्रोस्टाग्लैंडिन इनहिबिटर डाल डाल के आप जो ये सिट्रजिन और एल्प्राक्स और स्टेरॉइड्स और क्या क्या आप जो ले रहे हैं ना, आपकी लाइफ खराब हो जानी है। एंड सी फ्रॉम मेनी केसेस वो तो ठीक होता नहीं है ना। जो केमिकल मेडिसिन से कोई भी एलर्जी ठीक नहीं होती। इनफैक्ट यू आर गेटिंग इनटू एलर्जी बिकॉज ऑफ दैट। क्या आपको मालूम है एवरीबडी हैज एलर्जी? व्हाट यू कॉल हेल्दी पीपल, जो जिनको आप स्वस्थ कह रहे हैं, वो भी एलर्जी। पता नहीं चल रहा। हाँ, अभी हॉस्पिटल नहीं पहुंचे, थोड़े टाइम में पहुंच जाएंगे। आफ्टर सम टाइम एवरीबडी विल गो टू हॉस्पिटल। और कमाल की बात है कि डॉक्टर सेज वी कांट हैंडल एलर्जी, वी कैन मैनेज एलर्जी, बट एलर्जी आपका ठीक नहीं कर सकते। अब बताइए, आप इलाज करवाना चाहते हैं एलर्जी का कि नहीं? सो आई गिव यू फ्यू एग्जांपल। थोड़ा सा मैं एग्जांपल देता हूं, आप चीजों को अपनी समझ में लेके आए, तब आपको पता चलेगा कर क्या रहे हो आप। So the moment your body is not able to handle an allergen क्या होता है? कोई भी हो सकता है, आपका पड़ोसी भी एक एलर्जी हो सकता है आपके लिए, मालूम है आपको? हाँ, कभी कभी घर में मियां बीवी भी एलर्जिक होते हैं एक दूसरे के लिए। तो एनीथिंग यू कांट हैंडल, जब आपके शरीर की शक्ति कम होती है तो आप कुछ चीजों को एक्सेप्ट नहीं कर पाते, ईदर इन योर माइंड और इन योर बॉडी। चाहे मानसिक रूप से किसी चीज को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे या शारीरिक रूप से नहीं कर पा रहे। जब शारीरिक रूप से कर रहे हैं, नहीं कर पा रहे, तो इसको आप एलर्जी कह रहे। अदरवाइज एलर्जी हैपन्स ऑन वेरियस लेवल, बहुत लेवल पे एलर्जी हो रही है। यू नो, आपको क्या मालूम है, डायबिटीज बढ़ रहा है कम हो रहा है? थायराइड बढ़ रहा है कम हो रहा है? 100 साल पहले, हाउ मेनी 100 years back, how many people used to have diabetes and thyroid issues? How many people used to have those? कोई किसी को नहीं होता। So what is thyroid? It's a protein allergy. Do you know this? Nobody knows this. किसी को मालूम ही नहीं, कोई इस तरफ में काम ही नहीं कर रहा। What is thyroid? Thyroid is an allergic condition. प्रोटीन का एलर्जी है वो। और what is diabetes? ये जिसे आप ग्लूकोज कहते हो, उसका एलर्जी है। तो वी आर नॉट एक्चुअली लुकिंग एट डिजीज फ्रॉम अ डिफरेंट पर्सपेक्टिव। प्रॉब्लम इज दिस। और करंट ट्रीटमेंट तो है ही नहीं। यू गो टू अ डॉक्टर, डॉक्टर टैक्स यू डायबिटीज, अरे तुमको तो टाइप 2 डायबिटीज है, तो आप मुझे ठीक कर दोगे क्या? नहीं जी, हम तो ठीक नहीं करेंगे। फिर भी आप उसी डॉक्टर के पास में जाते हैं। क्या कमाल की बात है। सो कहीं ना कहीं आपको सोचना पड़ेगा, आप कर क्या रहे हैं। आर यू ट्रीटिंग योर डिजीज और नॉट? नाउ हाउ विल एलर्जी गेट ट्रीटेड? एलर्जी कैसे ट्रीट होगा? सो गिविंग यू एन एग्जांपल, एक सिंपल से एग्जांपल देता हूं। अगर एनवायरमेंट में एलर्जेंस हैं, यानी धूल, मिट्टी, पोलन, ये सब है, तो आपकी सांस कम आती है, ज्यादा आती है? यू इनहेल लेस। इवन इफ देर इज अ पोल्यूशन समवेयर, यू इनहेल लेस। आप गाड़ी के पीछे धुआं निकल रहा है, वहां पे आपकी सांस बंद हो जाती है। तो अगर आपने परमानेंटली एनवायरनमेंट को पोल्यूट कर दिया, परमानेंटली एनवायरनमेंट को पोल्यूट कर दिया, तो आप सांस कम ले रहे हैं, ज्यादा ले रहे हैं? नेचुरली आपका शरीर सांस कम ले रहा है, ज्यादा ले रहा है? नेचुरली आपकी सांस कम आ रही है 50 साल पहले के मुकाबले में। इफ यू कंपेयर टू ह्यूमन बींग्स 50 years बैक एंड नाउ, दो तरीके के इंसान के ऊपर अगर एक्सपेरिमेंट करें, तो पहले लोगों की लंबी सांस आ रही थी, अभी लोगों की लंबी सांस नहीं आ रही। ऐसी कौन सी कंडीशन है जहां पे कि आपकी और कम सांस आती है? आप डर जाते हैं तो भी सांस रुक जाती है, कम आती है। आप एंजाइटी में हैं तो भी कम सांस आएगी। तो हमारा तो लाइफस्टाइल ही ऐसा है, जहां पे हमने अपनी सांस को लेना ही कम कर दिया। एनवायरमेंट को खराब तो किया, उससे सांस कम आ रही है हमको। तो हमने कुछ गलत कर दिया, कुछ गलत कर दिया। और किसने इसकी शुरुआत की? फिरंगियों ने शुरुआत की, वेस्ट ने शुरुआत की।
आप उसको दोष ही नहीं देते। उन्होंने अपने पांव पे कुल्हाड़ी मार ली, आप उसको इंटेलिजेंट बोलते हो। तो गोरों ने सबसे मूर्खता की है इस दुनिया को बर्बाद करके। उसको आपको एलर्जी, आप उसके ऊपर ब्लेम ही नहीं डाल रहे। दूसरी बात, आपका शरीर कैसे बचाएगा उस एलर्जी से? तो एंटी एलर्गन आपका शरीर निकालेगा ताकि आपका शरीर इसको बाहर फेंक सके। कोई भी चीज शरीर के अंदर जाएगी तो शरीर बाहर फेंकेगा ना। तो प्रोस्टाग्लैंडिन ग्लैंडिन एक रिलीज करता, हार्मोन रिलीज करता आपको। तो आपको खांसी आती है, तो आपको खांसी आती है, आपके बाहर शरीर फेंकता है। उसको बंद करने के लिए क्या करते हो? इनहिबिटर डाल देते हैं। इनहिबिटर, प्रोस्टाग्लैंडिन इनहिबिटर, यानी शरीर को बचाने नहीं देते। कोरोना हो जाता है, आपका शरीर गर्म करके कोरोना, अपने आप को गर्म करके कोरोना को मारता है। आप क्या करते हो? पैरासिटामोल खा लेते हो, ठंडा कर देते हो। उल्टी आती है तो उल्टी बंद कर देते हो, दस्त आती है तो दस्त बंद कर देते हो। आपका शरीर शुगर बाहर फेंकता है फ्रीक्वेंट यूरिनेशन से, प्यास बना के आप शुगर को किडनी में डाल देते हो, फिर कहते हो किडनी डैमेज हो रहा है। ब्लड प्रेशर रिलीज कम करने के लिए आप ब्लड वॉल्यूम कम कर देते हो, पानी निकाल देते हो शरीर से, उससे हार्ट अटैक आ जाता है। फिर कहते हो देखो हमारा ब्लड प्रेशर तो कम हो गया। हार्ट अटैक आने से कोई प्रॉब्लम नहीं है, लोग मर रहे हैं उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर ब्लड प्रेशर तो कम दिखा रहे हैं ना आपके स्क्रीन पे बीपी इंस्ट्रूमेंट में। सो वी हैव कम टू दिस लेवल, इस लेवल तक आ गए हैं हम कि शरीर को क्रिमिनल बना दिया। तो आप क्या कर रहे हो? जो जिसे आप मैनेजमेंट कहते हो, जो जिसे आप अपना अस्थमा एलर्जी को ट्रीट कर रहे हो, क्या कर रहे हो? आप टॉर्चर कर रहे हो बॉडी को। तो ये तो कभी ठीक नहीं होने वाली, बढ़ने वाली है, आपके डोसेज बढ़ते जाएंगे ना। यही होता है कि नहीं? सबका एक्सपीरियंस है ना। वो जो एलर्जी की गोली खा रहे थे उसकी डोज बढ़ती जाती है और अलग अलग कॉम्प्लिकेशन आते जाते हैं। तो ये कॉम्प्लिकेशन आ ही इसलिए रहे हैं क्योंकि आप दवाई खा रहे हो। अगर इसको दूसरे तरीके से आप ठीक करते तो ये कॉम्प्लिकेशन आते ही नहीं, मगर उसका तो मालूम ही नहीं है। उसके लिए तो हमने ऑप्शन ही नहीं छोड़ा कि कोई और किसी और अल्टरनेट थेरेपी पे काम करे। ये तो पूरा माफिया ऐसा बना दिया कि नहीं जी, मारेंगे भी तो हम ही मारेंगे। सो इसे तोड़ना पड़ेगा। डोंट मेक योर बॉडी इनटू अ क्रिमिनल, योर बॉडी कैन रिकवर, इट हैज अ रिकवरी स्ट्रेंथ। 100 साल पहले इतनी बीमारियां ही नहीं थी किसी को, आज है ना, बिकॉज हमारा रिकवरी स्ट्रेंथ कमजोर हो गया। तो आपको उस पर काम करना ही पड़ेगा, देयर इज नो अदर ऑप्शन। ये मैं आपको बता देता हूं, कुंभक के अलावा आपके शरीर की शक्तियों को, बलों को वापस स्थापित नहीं किया जा सकता, फूड से नहीं किया जा सकता, है ना। जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड वो भी खराब है, एनवायरमेंट खराब है। एक्सरसाइज करोगे तो हार्ट अटैक आ जाएगा क्योंकि हार्ट मजबूत नहीं है, लिवर मजबूत नहीं है इतना। एक्सरसाइज करने के लिए भी ऑर्गन स्ट्रेंथ चाहिए। तो कुंभक वो चीज है जिससे आप रिकवर कर सकते, अपनी रिकवरी स्ट्रेंथ को बढ़ा सकते हैं। इंक्रीज द रिकवरी स्ट्रेंथ एंड दैट्स हाउ योर बॉडी विल बी एबल टू रिकवर, कम आउट ऑफ मेडिकेशन। दवाइयां जितने लंबे समय तक ले रहे हैं आप समझ लीजिए क्रैश आने ही वाला है, टाइम का बात है, क्रैश इज कमिंग।